जब अमेरिका में बच्चे को चोट लग जाए, मम्मा हाँ बेटा। चोट लग गई। अरे अनाया, इतनी चोट कैसे लग गई? रुको, मैं अभी बैंडेज लेके आती हूँ। दिखाओ बेटा, बस अब ठीक हो जाएगा। और जब इंडिया में बच्चे को चोट लग जाए, मम्मा हाँ बोलो। चोट लग गई। तुझे कितनी बार बोला है शरारत मत किया कर? नहीं मानती ना तू एक भी बात। तुझे तो मैं बताती हूँ क्यों इतनी शरारत करते हो। पता है मम्मा को कितना दुख होता है आपको ऐसे